हाय एवरीवन, मैंने एम कैफ़ीन से कुछ प्रोडक्ट परचेज़ किया है। कुछ चीज़ें ख़त्म हो गई थी तो मैंने ऑर्डर किया था। तो इस तरह की कार्डबोर्ड बॉक्स में रिसीव हुआ है। बॉक्स खोलते ही एक क्लोविया का 300 रुपीज़ का एक कूपन कार्ड मिला। 1199 रुपीज़ का कुछ परचेज़ करने से 300 रुपीज़ ऑफ मिलेगा। तो मैंने टोटल 3 चीज़ें ऑर्डर किया था। मैंने ये पाउडर सनस्क्रीन लिया है जो कि कुछ महीने पहले ही लॉन्च हुआ है एंड मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इसे ट्राई करने के लिए। और इसे देखो, मेरी बिल्लू को जब भी पार्सल आता है तो ये अपना काम करने चले जाते हैं। फिर मैंने ऑर्डर किया था ये ग्रीन टी नाइट जेल और लास्ट प्रोडक्ट है ये ग्रीन टी सीरम। ये नाइट जेल एंड सीरम मेरी फेवरेट है एंड दोनों प्रोडक्ट की रिव्यू मेरी चैनल पर है, तो आप लोग वो वीडियो देख सकते हो। बाय।